इस चिड़िया का घोंसला हजारों डॉलर में बिकता है। मगर क्यों? दरअसल ये है स्विफ्टलेट नामी चिड़िया, जो नेस्टिंग सीजन में बाकी बर्ड्स की तरह अपने बच्चों के लिए घोंसला बुनती है। लेकिन आप कहोगे कि ये घोंसला इतना व्हाइट व्हाइट सा क्यों है? वेल, ये चिड़िया अपना घोंसला अपने तूक से बनाती है। जी हाँ, अपने तूक से, इसीलिए ये इस तरह व्हाइट व्हाइट सा दिखता है। और जब ये घोंसला दीवारों पे सूख जाता है तो फिर होती है इंसानों की एंट्री, जो अंधेरी भरी गुफाओं में जाकर इन घोंसलों को तोड़ते हैं। और तोड़ने के बाद इन घोंसलों को अच्छी तरह से फिर साफ करते हैं। और साफ करने के बाद इनसे एक एक्सपेंसिव सूप तैयार किया जाता है, जो चाइनीज लोग बहुत शौक से खाते हैं।